Hi guys, what's up? Welcome back to my channel. I'm Varsha, fashion and food stylist. I review for brands. So today I'm at Sante Spa Cuisine Restaurant. And I shall be talking about all the aesthetic, detailing. I'll be reviewing the food. So we'll talk to the floor executive as well. Stay tuned till end. You shall be getting to see a very sophisticated cafe where they make their own hummus, breads and whatnot. So you know the drill. Also, all my photo shoots, everything will be available on my food handle, which is Bangalore Food Influencer. So stay hooked and like, share and subscribe and lots of love. We'll talk to the floor executive now. He is Mr. Sunil, and please tell us about the brand. Hello. So we call our restaurant as a Sante Spa Cuisine, which is located at Damlur Indranagar. So here we have a huge menu about like vegan, gluten-free, ketosis friendly. Also we are pet friendly also. So you can see this outdoor area. It's totally pet friendly. We do have like two floors, ground floor and the first floor. Alright. So guys, I'll show you the entire ambience. You can come over here with your friends and family. So let's get started with the ambience and also the review. ओके गाइस, सो यहाँ पे आप बहुत सारा अच्छा अच्छा खाना देख सक रहे हो ऑलरेडी, विच इज़ स्पेशलाइज्ड इन जैन, ग्लूटेन फ्री, वीगन एंड वॉट नॉट. सो रादर देन मी एक्सप्लेनिंग एनीथिंग अबाउट इट, आई वुड रिक्वेस्ट द फ्लोर एग्जीक्यूटिव मिस्टर सुनील, ही वुड कम अप एंड ही विल टेल यू द की इंग्रेडिएंट्स. वो ज़्यादा अच्छे से एक्सप्लेन कर पाएंगे. सो देयर वी गो guys, so we have Sunil and we have this delicious mouth-watering food. So let's get started. Bahut hi different base hai, bahut hi different ingredients hai. So I'll let the correct person talking about the key ingredients and all. So Sunil, hi. Please tell me about your pizza. So as you can see, this pizza is totally ragi based. It doesn't contain any gluten in it. And this pizza's name is like Pizza Verde. It has all English vegetables in it and the pesto sauce. In okay. The base. Okay, so this makes your pizza different from from regular pizzas and all. Yes, okay, let's talk about this dish, which is khichda. It's our multigrain khichda, which contain different kind of lentils, millet, bajra, and broken rice. Okay. Also, we serve along with the tofu, ratatouille vegetables in it, which is vegetables cooked with tomato sauce. एक्चुअली यहाँ पे गाइस मेरे को बहुत सारे बहुत ही हेल्दी हेल्दी डिशेस मिल रहा है, क्योंकि इनकी स्पेशलिटी है जैन, कीटो, ग्लूटेन फ्री, एंड यू कैन एक्चुअली कस्टमाइज योर फूड एंड ड्रिंक एंड बेवरेजेस एंड ऑल. एंड लुक एट द कटलरीज, आई मीन आई एम रियली रियली फैंटेसाइज्ड. सो व्हाट नेक्स्ट, दिस डिमसम्स, लेट्स टॉक अबाउट द डिमसम्स. सो दिस वन इज आवर वन ऑफ द बेस्ट सेलर. दिस वन इज कॉल्ड क्रंची क्लोरोफिल डिमसम्स ऑन रेड करी. द केसिंग व्हिच यू कैन सी इट्स मेड आउट ऑफ टेपियोका राइस फ्लोर एंड लिटिल बिट ऑफ स्पिनच फ्लेवर इन इट. To give that chlorophyllness. Yeah. And stuffing, it has broccoli, bok choy and baby spinach, which is totally gluten-free plus vegan at the same time. Yes, and it's vegan. Yes, exactly. It's vegan. So this is actually a very good option, for vegan or very strict vegan or very strict keto diet jo follow karte hain. So unke liye bahut hi achha option hai and it's quite economical what I found. So theek hai, I'll taste the food and I'll review it. ग्रेडियंट के बारे में आपको पता चल गया और एक्सक्लूसिव फोटो शूट तो आपको मेरे फूड हैंडल में मिलेगा ही. अभी मैं भी कुछ टेस्ट करके मैं आपको बताना चाहूँगी. सो दिस सैंडविच इज़ कॉटेज टमेटो स्पिनच सैंडविच और इसके साथ मेरे को करेला भी दिख रहा है, विच इज़ एक्साइटिंग. लेट मी ट्राई दिस.
इट्स वेरी क्रिस्पी और जिनको करेला पसंद नहीं है दे शुड ट्राई दिस. ओके सैंडविच सैलेड भी है साइड में फॉर द साइड. सो लेट मी जस्ट ट्राई दिस. सो इफ यू सी दिस इट्स एक्चुअली ग्रिल्ड और इनके ब्रेड्स भी ये खुद ही बनाते हैं. तो ये मल्टीग्रेन ब्रेड है अगर आप देख रहे हो. इसमें स्पिनच लेटस एक्चुअली स्पिनच नहीं है. सो लेट मी ट्राई दिस. वो मल्टीग्रेन ब्रेड है तो उसका वाला फ्लेवर आ रहा है फॉर श्योर. लेटस को भी बहुत अच्छे से माइल्ड करके इसमें फिल किया गया है तो फिलिंग काफ़ी अच्छी है वेजिटेबल्स के साथ. सो अ गुड सैंडविच. लेट मी ट्राई द सूप नाउ. लुक एट द कटलरीज गाइज एंड दे ऑल्सो हैव कस्टमाइज दिस कटलरीज इट सिंस. ये ना एक्चुअली ब्रॉथ है और ये बहुत ही हेल्दी ड्रिंक सूप है. सो यू ऑल्सो गेट इट इन अ वेरी गुड क्वान्टिटी विथ लॉट ऑफ स्पिनच एंड ग्रीन लीव्स एंड एवरीथिंग. सो क्वाइट हेल्दी. वॉट एल्स शुड आई ट्राई नाउ. I'll try this. This is dumplings. And okay. ये dumplings है जो आपको दिख रहा आपको लग सकता है कि शिमला मिर्च जैसे है लाइक यू नो बेल पेपर बट दिस इज नॉट बेल पेपर इट्स एक्चुअली अ डम्पलिंग. ओके तो बहुत ही क्रिस्पी है आउटसाइड में और जो डम्पलिंग है वो प्रॉपर आपको फील करवा सकता है कि यू आर एक्चुअली हैविंग अ डम्पलिंग. इसकी जो ग्रेवी है वो बहुत ही स्मूथ टेक्सचर है और मैं सजेस्ट करूँगी कि आप इसको पहले डम्पलिंग को एक बाइट लीजिए उसके बाद आप यू नो ग्रेवी को लीजिए क्योंकि अगर दोनों मिक्स कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा कन्फ्यूजन हो सकता है एक टेस्ट में. बट येस वेरी नाइस. आई वुड लाइक टू ट्राई दिस पिज्ज़ा. अच्छा जैसे इन्होंने बोला कि एक रागी बेस है और इसमें है ब्रोकली स्पिनच एलिपिनो और ऑलिव्स तो मेरे को नहीं दिख रहा है एंड देर आर ग्रीन्स. सो बेसिकली अ वेरी हेल्दी पिज्ज़ा. बहुत ही क्रिस्पी बेस है और बेल पेपर्स भी हैं तो वेरी हेल्दी. बेसिकली ये पूरा कैफ़े का कॉन्सेप्ट ही वो है कि ये सिर्फ एक इनकी ड्रेसिंग के लिए या जस्ट टू यू नो गिव अ वेरी नाइस स्टाइलिंग लुक. दे डोंट पुट एनीथिंग जस्ट लाइक दैट. देयर इज अ पर्पस बिहाइंड ऑल द इंग्रेडिएंट्स दे यूज और डेजर्ट्स हैं मेन कोर्स हैं एपेटाइजर्स हैं बेवरेजेस हैं सो अ लॉट मोर. सो डू विजिट सॉन्तेज पार्क क्विजिन रेस्टोरेंट विच इज सिचुएटेड एट इंद्रानगर एंड डू टैग मी. जो भी हेल्थ कॉन्शियस हैं उनके लिए बहुत अच्छा ऑप्शन है बैंगलोर में क्योंकि ऐसे कैफ़ेज़ बहुत ही कम मिल रहे हैं एंड यू नो. सो डू विजिट एंड डू टैग अस एंड यू नो द ड्रिल. लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब. स्टे सेफ स्टे हेल्दी एंड लॉट्स ऑफ लव. आई विल सी यू गाइस सून.